तो हेलो गाइस, टेक अनबॉक्सिंग में आपका स्वागत है। ये है हमारे पास cyomi का न्यू मॉडल 887 USB कॉल, SD कार्ड और ब्लूटूथ सारे फीचर्स है इसमें। हमारे पास ये कलर में अवेलेबल है, ये वाला। तो हम आपको अभी दिखा देता हूँ शॉर्ट्स में। ये है नॉर्मल केबल, ये है हमारा स्पीकर। इसका बटन अभी नीचे है, देखो आप इसको ऑन करें। Xiaomi Music Speaker. The Bluetooth device is ready to pair. तो ये हमारा स्पीकर है, इसमें USB, इसमें ऑक्स केबल का भी है, कार्ड का भी है, माइक भी दिया हुआ है और ये सारे बटन है और चार्जिंग का पोर्ट तो होता ही है। तो इस वीडियो में इतना ही। आपको इसकी बड़ी वीडियो चाहिए तो मेरे को कमेंट करना।